रेगिस्तान में एक तोता और उसका नन्हा बच्चा रहते थे। दोनों मिलकर रेगिस्तान में एक जाजोई का पेड़ लगाते हैं। कुछ ही समय में पेड़ हरा भरा हो जाता है और उसमें ढेर सारे मीठे फल लगते हैं। तोता और उसका बच्चा उन फलों को गांव-गांव बेचते हैं। धीरे धीरे उनकी अच्छी कमाई होने लगती है और वे खुश रहने लगते हैं। लेकिन अफसोस, किसी ने भी लाइक नहीं किया, किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया।